ये देखिए, ये रहा बड़ा सा एक ट्रक। ये ट्रक पेट्रोल या डीजल से नहीं चलता, ये चलता है सीएनजी गैसोलीन से। सीएनजी का ये बड़ा बड़ा टैंक लगा हुआ है यहाँ पर। ट्रक के उस तरफ भी ऐसे ही बड़ा बड़ा सीएनजी का टैंक लगा हुआ है। देखिए, क्या आप ऐसे ट्रक पहले देखे हैं? कमेंट करके ज़रूर बताइए।